आज मैं जा रहा हूँ दिल्ली, लखनऊ से दिल्ली जा रहा हूँ और ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है ट्रेन में, सेकंड एसी। वैसे मैं पहले ट्रेन में बैठा हूँ बट हमेशा जनरल में ही सफ़र किया है। आज ये मेरा पहला एक्सपीरियंस है जो मैं एसी में बैठा हूँ, सेकंड एसी में बैठा हूँ। जनरल और सेकंड एसी में कुछ खास डिफरेंस नहीं है, बस डिफरेंस है तो थोड़ी बहुत सफाई बेहतर रहती है। जनरल में इतना सफाई नहीं रहती है, इसमें सफाई बहुत ही अच्छी है और थोड़ी एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाती है, जैसे ये टेबल खाना खाने के लिए और बैठने के लिए सीटें रहती हैं पर्याप्त, और फ्रेश होने के लिए बाथरूम, लैट्रीन वगैरह ये सब साफ सुथरा रहता है। और जनरल में ऐसा कुछ नहीं होता है और यहाँ पे आप आराम से बैठ सकते हैं और लाइट वाइट, मोबाइल चार्जर वगैरह देख सकते हैं आप, सब सही रहता है। जनरल में ऐसा कुछ नहीं रहता है बट इसमें सब कुछ रहता है एकदम बढ़िया, फर्स्ट क्लास नहीं लेकिन बढ़िया रहता है। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा, सेकेंड एसी और स्लीपर लगभग सेम ही है, बस अंतर इतना ही होता है कि इसमें आपको एयर कंडीशन मिल जाता है और इसमें क्या कहते हैं स्लीपर में ऐसा नहीं मिलता है, बस इतना ही अंतर है और कुछ खास मुझको कुछ लगा नहीं। और आप लोगों को मैं दिखा सकता हूँ यहाँ की सफाई थोड़ा सा, ये देख सकते हैं आप लोग, साफ सुथरा एकदम बढ़िया है। पूरी बोगी गाड़ी खाली है एकदम, मैं इस समय अकेला ही हूँ। यहाँ पे आप हाथ धो सकते हैं, सुबह फ्रेश हो सकते हैं। और इस सामने में एक मिरर लगा है जिसमें आप अपना चेहरे को देख सकते हैं। देखिए साफ सफाई यहाँ भी अच्छी खासी है, जनरल में ऐसा नहीं होता है, स्लीपर में तो मोस्टली ऐसा ही होता है। और ये थोड़ा रैक वैक रहता है रखने के लिए सामान, स्टाफ वगैरह का। और ये आग वाग बुझाने के लिए सिलेंडर रखा हुआ है। और ये आप देख सकते हैं बाथरूम वगैरह है, बिल्कुल साफ सुथरा है। सामने में इसमें भी एक मिरर लगा हुआ है। और ये देख सकते हैं आप लोग इंग्लिश टॉयलेट, इंग्लिश वाली सीट है, बेसिकली मैं इस पर कभी बैठा नहीं हूँ। और ये बस इतना सा है, आराम से अपना फ्रेश हो सकते हो। सामने में एक लाइट है आप देख सकते हैं, और ये कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं। फर्श दिखा देता हूँ मैं आपको, देख सकते हैं एकदम साफ सुथरा फर्श है, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों ये भी एक लैट्रीन ही है, ये अपना देसी वाला है, इसमें सब पानी मिल जाएगा, आ रहा है। और ये रहा अपना देसी वाला, सेम दो लैट्रीनें होती हैं, एक इंग्लिश वाली और एक देसी, जिसको जिसमें जाना है वो जा सकता है। आप लोग देख सकते हैं ये विंडो रहती है सामने में हवा साफ पास होने के लिए। और दोस्तों यहाँ से पावर कंट्रोलर रहता है, पावर कंट्रोल होता है यहाँ पे, लाइट लैम्प, नाइट लाइट और ये सब कुछ किया हुआ है, सब कुछ खास होता नहीं। और ये कुछ मीटर्स लगे हुए हैं, मुझे खास जानकारी नहीं है। और ये कुछ है, शायद ये एसी वाला है, मुझे पता नहीं है, सॉरी। ये रहता है फ्रंट एसी, कुछ में आपको कंबल और ओढ़ने के लिए मिल जाते हैं। आपको दिखा रहा हूँ अभी जो कंबल मिलते हैं कोच में, एसी कोच में ओढ़ने के लिए वीडियो में आप लोग देख सकते हैं। ये कंबल है जो हर सीट पर रखे जाएंगे, जो भी यात्री होते हैं आराम से इतना ओढ़ सकते हैं और आराम से इतना सो सकते हैं। फ्रेंड बेसिकली मैं ये लखनऊ टू दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस में हूँ। आज ये मेरा पहली बार सफ़र है। आप लोग देख सकते हैं ये लखनऊ टू एक्सप्रेस राजधानी मेल है और मेरा ये पहला एक्सपीरियंस है जो मैं इसी कोच में बैठा हूँ। तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ क्या क्या फैसिलिटीज़ वगैरह मिलती हैं। इस समय मैं अभी लखनऊ में हूँ
गाड़ी लगभग 11 बजे के आसपास छूटेगी। तब तक मैं यहीं घूम रहा हूँ। इस समय गाड़ी भी पूरी खाली है, घूम सकते हो आराम से। गाड़ी में कोई नहीं है, बिल्कुल खाली है। इसलिए मैं घूम रहा हूँ और देख रहा हूँ चीज़ों को, कहाँ क्या है, कैसे क्या है। पहली बार देखो थोड़ा अजीब लगता है, इसलिए मैं देख रहा हूँ चीज़ों को। फ्रेंड्स, आप लोगों को इसमें पिलो भी मिल जाते हैं। ये पिलो है, ये पिलो है, कुछ खास वाला नहीं है, बहुत बढ़िया है, दिक्कत नहीं होती मोबाइल में। इसी कोच में मिलने वाले कंबल ही मिलते हैं। इन्हीं को बिछाओ, इन्हीं को ओढ़ो, मस्त रहो, सो जाओ आप। और ये होता है बॉटल लगाने के लिए, इसमें आप बॉटल लगा सकते हैं। सही है, जनरल में टूटा होता है, इसमें सही है। और फ्रेंड्स, ये इसमें कुछ आप अपनी एक्सेसरीज रख सकते हैं। सामने में एक शीशा होता है, आप लोग देख सकते हैं। चेहरा देखिए अपना इसमें उठ के। और हाँ, एक और ये प्राइवेसी के लिए पर्दे रहते हैं, पर्दे लगे रहते हैं। और आप जब चाहे इसको हटा सकते हैं, जब चाहे नहीं हटा सकते हैं, मर्जी आपकी। लाइटिंग भी अच्छी रहती है, आप देख सकते हैं। इसमें बाकायदा रॉड लगे हुए हैं, एसी में ऐसा मिलता है। जनरल में तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, और स्लीपर में भी थोड़ा ठीक रहता है। लेकिन ये राजधानी है तो इसमें सुविधाएं कुछ ज़्यादा हैं, फैसिलिटीज़ ज़्यादा हैं, और इसमें दिक्कत नहीं होती है किसी भी चीज़ की। आप लोग आराम से सफ़र कर सकते हैं। ये खोल रहता है, यहाँ से आप बाहर देख सकते हैं। अगर आप करते हैं राजधानी में सफ़र, तो ये वाले ये रहा पिन। हर सीट पे आपको एक पहले से ही मिलेगा, ढूंढने या मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को सीट पर पहले से। तो आप लोगों को फैसिलिटी में इसमें ये जो पैकेट रखे हैं, इनमें आप लोगों को एक चादर और एक टॉवल मिल जाती है। और साथ में आप लोगों को एक कंबल मिल जाता है, जो आप लोगों को मैंने दिखा दिया है पहले। हर सीट पे जैसा कि देख सकते हैं आप, एक कंबल और एक पिलो। आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आपको कुछ भी अपने मुझसे शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए। तथा प्लीज़, अगर दोस्तों आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन होगा, उसको प्लीज़ प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आप लोग मेरे